हैं इसका ये प्रोटेक्टर और देखते हैं ये जो आवाज़ होती है ना यार। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, क्या हाल चाल है? आप सबका ठीक ठाक हैं? उम्मीद करता हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो का जो हमारा टॉपिक है ये है पीसी बिल्ड के ऊपर। ये एक व्लॉग भी होगा, ये एक पीसी बिल्ड भी होगा। तो मैं एक पीसी बनवाने जा रहा हूँ, गेमिंग भी हो एडिटिंग भी हो। तो फ़िलहाल चलते हैं पीसी बनवाने जाहिद भाई की शॉप पे और आपको बताते हैं आगे। आज जाहिद भाई ने कार्ड मंगवा लिया है और मुझे किया है मैसेज कि भैया आ जाओ ले जाओ आके। तो चलते हैं जाहिद भाई की शॉप पे, क्योंकि पीसी मैंने पहले ख़रीद लिया था, ये जो केस होता है पीसी केस। तो अभी केस उठाते हैं और चलते हैं सीधा जाहिद भाई की शॉप पे और वहाँ से आगे आप लोग देखिए कि मैं कैसे किया और क्या हो गया। चलिए चलते हैं। इसमें है मैंने लेना इस तरह बता M2 और इसकी परफॉर्मेंस में कोई फर्क नहीं होता, दोनों का इंटरफेस इतनी भी डिफरेंस है। NVMe हां NVMe सॉरी खोल दीजिए प्रोसेसर। NVMe खोल दिया। वो हार्ड किधर पड़ गया? राइटिंग पैड हो लेना हम जाके हार्ड आपका यूज केस किधर हार्ड हम लगा लेंगे यार खुद, नहीं तो अगर दोबारा ले आएंगे ना। दो आउटफिट सजा दी। वैसे केबल ऊपर से लेके आ तो बेहतर है। तो इसका कनेक्टर बड़ी बैक साइड पे करके सही। आपका 3070 वीडियो बन गई। टैग लगा देना जाहिद भाई उनको 3070 हैंड ओवर करते हैं यार। आप तो वीडियो में याद है। हां वैसे अवार्ड दे रहे हैं भाई जिस ये दो भाई हैं जो मेरे साथ आए हैं, ये मेरे फ्रेंड हैं, ये मेरे कज़न हैं, इनका नाम दानिश है, ये रेहान है। इनका मैंने बहुत टाइम लिया, रात के टाइम मतलब इनको लेके आए हैं, क्योंकि जो अपने जाहिद भाई हैं इधर बैठे होते हैं वो इसी टाइम फ्री थे। हमने कहा कि चलो आज चक्कर लगा लेते हैं, मैं भी इस टाइम फ्री था। ये पड़ा हमारा सामान, ये 3070 और ये सारा जो भी हमारा पड़ा है। बाकी ये पीसी इसकी बायो यहाँ पे हो रही है। तो अभी इस टाइम में पहुँच चुका हूँ अपने कमरे के अंदर और अभी इसको हम आखिरी वाला अनबॉक्स करते हैं, जो आखिरी अनबॉक्सिंग होती है जब सब कुछ ओके कमरे में आ गया है। अभी बहुत एक्साइटेड हूँ मैं इसके, आप समझ सकते हैं कि चस्सड़
आए हाय हाय। तो ये रही फाइनली पीसी हमारा। अब असल लुक तो ऑन होने के बाद आएगी है। असल लुक तो बाद में आएगी। RTX 3070 Ryzen 3700X के साथ गेमिंग होगी तो चस आ जाएगी और एडिटिंग। तो इस वीडियो को यहाँ तक पहुँचने के लिए मैं सबसे ज़्यादा शुक्रिया अदा करता हूँ अपने घर वालों का, जिनकी वजह से ये मेरा ख्वाब जो है ये पूरा हो सका है। और आप लोगों के भी घर वाले हैं तो आप लोग उनको बताएं कि मेरी वीडियो दिखाएं कि ये भी कह रहा है, रिक्वेस्ट कर रहा है कि अपने बच्चों को बना दो भाई पीसी, मज़े करेंगे। और आज की वीडियो यही ख़त्म करते हैं। तो शाहिद भाई का शुक्रिया जिन्होंने हमें काफ़ी इज़्ज़त दी, हमें पीसी बना के दिया, अच्छी चीज़ें दी। और बस इतना ही कहना चाहता हूँ मैं। तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, ये ज़रूरी है मेरे लिए। और अगले किसी ब्लॉग में मिलते हैं, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।